पाणीपाग को नहीं वर्तमान समय आसूची किसी बड़ अपडेट। कालबैशाखी प्रभाव में राज्यर अधिकांश जिले में घड़घड़ी बिजुली सहित कुआपथर वर्षा जनजीवन को प्रभावित करपरिक गत 24 घंटे प्राय सबु जिला गुड़िक देखा कालबैशाखी तांडव गछ पड़ी रास्ता अवरोध होगा सहित वज्रघात आहत होता सूचना प्रकाश पाई। एपरिक आसंता 4 दिन पर्यंत राज्य में लगी रही कालबैशाखी तांडव बिजुली घड़घड़ी सहित कुआपथर वृष्टि को नहीं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर अलर्ट जारी करपटे आसंता 24 घंटा मध्य राज्य में प्राय 6 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होता सहित बाकी 21 जिला को येलो वार्निंग जारी होती। सब जिला गुड़िक कुआपथर वृष्टि होगा सहित किसी जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी मात्रा अधिक रही। चलतु देखा आसंता 4 दिन केउं सब जिला गुड़िक प्रभाव देखा कालबैशाखी झड़। तेज खबर गुड़ी को आगक बढ़ा आगुरी आपने वीडियो को लाइक करनी सहित चैनल नो चैनल को सब्सक्राइब करी आपण मानकर केउं जिला वर्तमान समय पाग किभଳି रही आमको निश्चय कमेंट माध्यम जनातु। राज्य में प्रबल गरम और गुड़गुड़ी मिलूँ आश्वस्ति। कालबैशाखी प्रभाव राज्य में भीषण मात्रा देखा मिलूँ। विभिन्न जिला गुड़िक बिजुली घड़घड़ी तांडव देखा मिलूँ। ता सहित कुआपथर वृष्टि को नहीं क्षयक्षति प्रकाश पाई। एपरिक झटका पवन बा पवनर बेग अधिका जो रास्ता उपरे गछपतर ओलुटी देखा मिलता। किसी जगह गुड़िक यार क्षयक्षति अधिका देखा मिलूँ। जदि देखा तेज आगामी 5 दिन पर्यंत राज्य में अधिकांश जिले में कालबैशाखी प्रभाव परिलक्षित हो। आसंता 24 घंटा मध्य झड़ कि वज्रपात पवन कुआपथर वर्षा और भीषण वर्षा को नहीं 6 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी होता बेले झड़ कि वज्रपात पवन वर्षा को नहीं अन्य 21 जिला को येलो वार्निंग जारी होती। तेज ऑरेंज वार्निंग जारी होता जिला गुड़िक जदि नजर पकाइबा से जिला गुड़िक होउछि मयूरभंज केन्दुझर बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा और जाजपुर। यह समय यह सब जिला गुड़िकर केतेक जगार पवनर बेग घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किमी अनेकाधिक स्थान में पवनर बेग 40 ରୁ 50 किमी रही पारे। तेबे यार प्रभाव में सामान्य जहाँकि गछपत्र उपुड़ी पारे और रास्ता अवरोध हो पारे। जथा संभव कालबैशाखी झड़ समय घर बाहर को बाहरतु नहीं। अन्यपटे 30 और 1 तारिख में झड़ कि वज्रपात पवन और भीषण वर्षा को नहीं केतेक जिला को चेतावनी जारी कर प्राय 24 जिला को येलो वार्निंग जारी करिछि पाणीपाग विभाग। एथिमध्यरु उत्तर किंबा उत्तर उपकूल आभ्यंतरीण जिला गुड़िक पवनर बेग अधिक रहिबो जहाँकि 40 ରୁ 50 किमी घंटा प्रति रहिबा नहीं अलर्ट जारी कर सहित बाकी 24 जिला गुड़िक वज्रघात भीषण वर्षा हालुका वर्षा देखा जापे। एपरिक यही वर्षा आसंता 4 तारिख पर्यंत लगी रहिबो। सबुठ गुरुत्वपूर्ण कथा होउछि कालबैशाखी झड़ समय जदि वज्रघात अधिक हुए तेज घर बाहर को बाहरतु नहीं। इस समय सुरक्षित स्थान को जातु और एमती पाणीपाग संपर्कित खबर प्रत्येक दिन देखा आपण मैंने मो चैनल को सब्सक्राइब कर रखु। ता साइड बेल आइकन को ऑन कर जहाँद्वारा पाणीपाग संपर्कित खबर आपण मैंने सबुठ प्रथमे पाई परिबे।